सीओ साहब बैठ नहीं रहे थे, महिला कुछ सीओ है, नया बनी है तो बैठ नहीं रही है। तो गए थे तो पता चला कि अभी कर्मचारी रिपोर्ट करके अपने पास से कल छोड़ेगा। कल छोड़ेगा तो आरओ के पास जाएगा। आरओ के पास से हाँ 20-25 दिन कम से कम लगते हैं। नहीं 20-25 दिन में बोला गया। बोला कि Thank you.